यार मेरी ना एक प्रॉब्लम है, मैं बहुत सारे वीडियो शूट कर लेती हूँ बट मैं पोस्ट ही नहीं कर पाती, फिर टाइम निकल जाता है और वो काफ़ी बोरिंग सी हो जाती है बाद में पोस्ट करने के लिए। ये वीडियो मैंने शूट किया था जब मैं अपनी गाड़ी लेने जा रही थी। तो ये गेट रेडी विद मी है जिसमें मैंने मीशो की टॉप पहनी है, फिर मीशो की ही जीन्स पहनी है, फिर थोड़ा सा किया मेकअप और उसके बाद लगाई मैंने लिपस्टिक, जो कि मुझे बाद में चेंज करनी पड़ी क्योंकि मम्मी को ब्राउन लिपस्टिक बिल्कुल नहीं पसंद आई। फिर मैंने ऐड की थोड़ी सी मिनिमल ज्वेलरी एंड ये बाद की क्लिप है लौट के आने के बाद की। एंड दिस इज़ माई फाइनल लुक। दिस ओवरऑल लुक इज़ फ्रॉम मीशो। बाय।